स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑनलाइन क्लास। दिस इज सेकेंड क्लास ऑन एजुकेशन टॉपिक। तो आम नेक्स्ट प्रीवियस क्लास रे पढ़ी थे जो तुम एजुकेशन व्हाट इज मीनिंग ऑफ एजुकेशन एंड तुम सिलेबस तुमको जनाई थी। तो आज आम टॉपिक जीवा फर्स्ट यूनिट को मीनिंग ऑफ एजुकेशन। प्रीवियस क्लास रे मीनिंग ऑफ एजुकेशन कहा बट से कौन सी बुक व्यू नथिला। सेटा ह्यूमन बीइंग हिसाब रे गोटे पर्सन हिसाब रे जो व्यू हुए तुम्हें जो लाइफ जेहेतु एजुकेशन कहला गोटे लाइफ लॉन्ग प्रोसेस। तो तुम्हें से गोटे सान बेलू आम फर्स्ट एवं पर्यटन शिखी आस एजुकेशन जहाँ भी नुआ नलेज आम गेन करवाईटा ही एजुकेशन से कहला। बट आज आम जो पढ़ा से बुक रिव्यू जो फिलोसोफर एजुकेशन मीनस व्यू हिसाब से एजुकेशन मीनिंग कौन। तो फर्स्ट व्हाट इज मीनिंग ऑफ एजुकेशन। शिशु बा व्यक्ति प्रत्येक मुहूर्त रे जीव सबू अभिज्ञता लाभ करे ताहा ही शिक्षा। मीन्स ए चिल्ड्रन और पर्सन हु gain a new knowledge any situation means एजुकेशन। व्हाट इज एजुकेशन। शिशु बा व्यक्ति प्रत्येक मुहूर्त में जो सब अभिज्ञता लाभ करे ताहा ही शिक्षा। तुम्हें आम सचेतन बा अवचेतन अवस्था मीन्स जो सब अवस्था मीन्स कौन जो सिचुएशन तुम्हें आज पाठ पढ़ुच कि रास्त जाऊ कहारी सहित किसी कथा हो कहारी सहित किसी तुम अलग गोटे रिलेसनशिप अच्छे तो से भेजे भी आम एजुकेशन गेन कर। ए चिल्ड्रेन और पर्सन हु गेन ए न्यू नॉलेज एनी सिचुएशन मीन्स एजुकेशन। तो यहाँ थी तुम नॉट बुक व्यू एजुकेशन मीनिंग। एजुकेशन एबे आसीबा जने फिलोसोफर जने एजुकेशन मीन्स एजुकेशन मीनिंग को थ्री पार्ट करचंती तीन टा पार्ट रे विभक्त करचंती से एजुकेशन तीन टा पार्ट कराई एजुकेशन को पार्ट कराई तीन टा। फर्स्ट हूँ एजुकेटम। सेकेंड हूँ एजुकेयर। थर्ड हूँ एजुसेयर। तो एजुकेशन मीनिंग को तीन टा पार्ट कराई फर्स्ट हूँ एजुकेटम एजुकेयर एजुसेयर। एजुकेटम एजुकेटम रो मीनिंग ट्रेनिंग। एजुकेटम रो मीनिंग ट्रेनिंग। एजुकेयर रो मीनिंग एजुकेटम रो मीनिंग ट्रेनिंग। एजुकेयर रो मीनिंग सोशलाइजेशन। एजुसेयर रो मीनिंग टू लीड आउट। एजुकेटम रो मीनिंग ट्रेनिंग। एजुकेयर रो मीनिंग सोशलाइजेशन और केयर भी नहीं पार। एजुसेयर रो मीनिंग टू लीड आउट। यार ओडिया तालीम प्रदान करिबा। करवा
ଏଜୁକେୟର ମିନିଂ ଲାଳନ ପାଳନ, ଟୁ ଲିଡ୍ ଆଉଟ୍ ଏଜୁସେୟାର ମିନିଂ ପରିପ୍ରକାଶ କରିବା, ଓକେ। ତ ଏଜୁକେସନର ମିନିଂ ତିନିଟା ପାର୍ଟ କରାହେଲା, ଏଜୁକେଟମ୍, ଏଜୁକେୟର, ଏଜୁସେୟାର। ଏଜୁକେଟମ୍ର ମିନିଂ ଥିଲା ଟ୍ରେନିଂ ବା ତାଲିମ ପ୍ରଦାନ କରିବା, ଏଜୁକେୟରର ମିନିଂ ଥିଲା କେୟାର ଲାଳନ ପାଳନ କରିବା, ଏଜୁସେୟାର ମିନିଂ ଥିଲା ଟୁ ଲିଡ୍ ଆଉଟ୍ ପରିପ୍ରକାଶ କରିବା। ଏବେ ଆସିବା ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ, ଏଇଟା ତୁମେ ଜଷ୍ଟ ଗୋଟେ ଲେଖା ହିସାବରେ ପଢ଼ିକି ବୁଝିପାରିବ, ବଟ୍ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ହିସାବରେ ଯଦି କହିବା ପାଇଁ ଯିବା, ଧର ଗୋଟେ ପିଲା ସ୍କୁଲରେ ଯେତେ ଆଡ଼ମିସନ୍ ହେଲା ବା କଲେଜରେ ଆଡ଼ମିସନ୍, ଯେଉଁଠି ବି ଆଡ଼ମିସନ୍ ହେଲା, ଆଡ଼ମିସନ୍ ହେଲା ପରେ ତାକୁ ଗୋଟେ ସିଲାବସ୍ ଧରେଇ ଦିଆହୁଏ ଯେ ଏଇ ସିଲାବସ୍ ହିସାବରେ ତୁମର ଏଇ କ୍ଲାସ୍ର ସିଲାବସ୍ ଏଇଟା, ତ ସେଇ ସିଲାବସ୍ ହିସାବରେ ତାକୁ ପାଠ ପଢ଼ା ହୁଏ। ତାକୁ ସେଠି ତାଲିମଟା କିଏ ପ୍ରଦାନ କରେ ବା ତାକୁ ତାଲିମଟା କିଏ ଦିଏ, ଟ୍ରେନିଂଟା କିଏ କରେ, ଗୋଟେ ଟିଚର, ଏଜ୍ ଏ ଟିଚର୍ ହିସାବରେ ତାକୁ ଗୋଟେ ଟ୍ରେନିଂ ଦିଆଯାଏ, ଯେ ତାକୁ ତାଲିମ ପ୍ରଦାନ କରାଗଲା ଯେ ତୁମେ ଏଇ ସିଲାବସ୍ ହିସାବରେ ତୁମକୁ ପାଠ ପଢ଼ା ହେବ, ତୁମେ ତୁମେ ତାଙ୍କୁ ପଢ଼ା ହେଲା। ତ ସେଇଟା ହେଉଛି ଏଜୁକେଟମ୍। ଗୋଟେ ପିଲା ସ୍କୁଲରେ ଆଡ଼ମିସନ୍ ହେଲା ପରେ ତାକୁ ଯେଉଁ ପଢ଼ା ହେଉଛି ପାଠଟା, ସେଇଟା ହେଉଛି ଏଜୁକେଟମ୍। ଏଜୁକେଟମ୍ ପରେ ଆସିଲେ ଏଜୁକେୟାର। ଏଜୁକେୟାରରେ ଯିବ କେୟାର ବା ଲାଳନ ପାଳନ କରିବା, ମିନ୍ସ ପାଠଟା ଗୋଟେ ଟିଚର ଯେତେ ତାକୁ ପାଠଟା ପଢ଼େଇଦେଲେ, ପଢ଼େଇ ସାରିଲା ପରେ ଅବିଅସ୍ଲି ତାଙ୍କୁ କୁହାହେବ ଯେ ତୁମେ ଏଇ ଲଙ୍ଗ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା ଲର୍ନ କରିବ ବା ଏଇଟା ଲର୍ନ କରିବ, ଏଇ ଟପିକ୍ଟା ବୁଝିବ ଭଲସେ, ବିକଜ୍ ଫ୍ୟୁଚର୍ର ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ତାଙ୍କୁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରାହେବ। ତ ସେଇଠି ଯେଉଁ ଗୋଟେ ଟିଚର ତାକୁ କୁହେ ହେଉଛି ଯେ ତୁମେ ଏଇ ପାଠଟା ପଢ଼ିକି ଆସିବ, ଲର୍ନ କରିବ, ତ ସେଇଟା ଗୋଟେ, ସେଇଟା ହେଉଛି ଏଜୁକେୟାର। ଯେହେତୁ ଯେମିତି ଘରେ ଗୋଟେ ପ୍ୟାରେଣ୍ଟସ୍ ଆମକୁ କ'ଣ କରେ, ଗୋଟେ ପିଲାକୁ କ'ଣ କରେ, ତାକୁ କେୟାର ନିଏ, ତ ଗୋଟେ ଏଜୁକେସନ୍ଟା ସବୁ ଜାଗାରେ ହୁଏ, ବଟ୍ ଏଜୁକେସନ୍ ଗୋଟେ ଟପିକ୍ ହିସାବରେ ଧରତେ କରେ ସ୍କୁଲ ଅଫ୍ ଏଜୁକେସନ୍, ସ୍କୁଲର ଶିକ୍ଷାକୁ ହିଁ ଏଜୁକେସନ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ତ ସ୍କୁଲରେ ତୁମ କେୟାର କରିବାର ଦାୟିତ୍ୱ ଜଣକରି ଥାଏ ଟିଚର, ତ ଟିଚର ତୁମକୁ ଯେଉଁ ପାଠଟା ଦେବା ପରେ ସିଏ ତୁମ ପାଖରୁ କେମିତି ନେବେ, ଲର୍ନ କରି ତୁମେ ଲର୍ନ କରିସାରିଲା ପରେ ଟିଚରକୁ କେମିତି ପାଠଟା ଦେବ, ତ ସେଇଟା ହେଉଛି ଏଜୁକେୟାର, ଏଜୁକେୟାର ଭିତରେ ହେଉଛି। ତାପରେ ତୁମେ ଯେଉଁଟା ଆସୁଛି ଏଜୁସିୟର, ଟୁ ଲିଡ୍ ଆଉଟ୍ ପରିପ୍ରକାଶ କରିବା, ମିନ୍ସ ଏଇଠି ଯେଉଁ ଏଜୁକେଟମ୍ରେ ଟିଚର ତୁମକୁ ପାଠଟା ପଢ଼େଇଲେ ବା ଟ୍ରେନ୍ କଲେ, ଏଠି ତୁମକୁ ପାଠଟା ସେ ତୁମକୁ ଲର୍ନ କରି ଆସିବା ପାଇଁ କହିଲେ। ଏଜୁସିୟାର ପରିପ୍ରକାଶ କରିବା ମିନ୍ସ ବାହାର କରିବା, କେମିତି ବାହାର କରିବ ବା ଲିଡ୍ ଆଉଟ୍ କେମିତି କରିବ, ଏକ୍ଜାମ୍ ହିସାବରେ ଯେଉଁଟା ତୁମେ ରେଜଲ୍ଟ ଗୋଟେ ମାର୍କ ହିସାବରେ ତୁମେ ପାଇବ, ସେଇଟା ହେଉଛି ଏଜୁସେୟାର। ବୁଝିହେଲା ଏଜୁକେଟମ୍ର ମିନିଂ? ଗୋଟେ ଟିଚର ତୁମକୁ ଯେଉଁ ଟ୍ରେନ୍ ଦେବ ବା ତାଲିମ କରିବ। ନେକ୍ସଟ ଏଜୁକେୟାର ହେଉଛି ଲାଳନ ପାଳନ କରିବା, ମିନ୍ସ ସେ ତୁମକୁ ଯେଉଁ କେୟାରିଂ କରିବ ଯେ ପାଠଟା ଠିକ୍ସେ ଲର୍ନ କରିକି ଆସିବ। ଏଜୁସେୟାର ମିନିଂ ଲିଡ୍ ଆଉଟ୍, ତୁମେ ଯେଉଁଟା ଏକ୍ଜାମ୍ ହିସାବରେ ଦେବ ସେଇଟା ହିଁ ତୁମର ପରିପ୍ରକାଶ, ସେଇଟା ହିଁ ତୁମର ରେଜଲ୍ଟ, ସେଇଠୁ ହିଁ ଜାଣିପାରିବେ ଯେ ଗୋଟେ ଟିଚର ଗୋଟେ ସେ ପିଲାଟାକୁ କେମିତି ପଢ଼େଇଛନ୍ତି, ପିଲାଟା ସେଇ ଜିନିଷଟାକୁ କେମିତି କ୍ୟାପ୍ଚର୍ କରିଛନ୍ତି। ତ ସେଇଟା ଏଇଟା ହେଉଛି ଏଜୁକେସନ୍ର ତିନିଟା ମିନିଂ। ୟାପରେ ଆସିବା ଏଜୁକେସନ୍ର ୱେ। ଏଜୁକେସନ୍ର କେତେଟା ୱେ ଅଛି? ଏଜୁକେସନ୍ର ୱେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଗଲେ ତିନିଟା। ଟୁ ପୋଲର ୱେ, ଟ୍ରାଇପୋଲର ୱେ, ମଲ୍ଟିପୋଲର। ଏଜୁକେସନ୍ ୱେ ମିନ୍ସ ଏଜୁକେସନ୍ କେଉଁ ୱେରେ ଦେଇ ହେବ, ତ ସେଇଟାକୁ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ତିନିଟା, ଟୁ ପୋଲର, ଟ୍ରାଇପୋଲର, ମଲ୍ଟିପୋଲର। ଟୁ ପୋଲର ହେଉଛି ଦ୍ୱିମେରୁ ବିଶିଷ୍ଟ, ଦ୍ୱିମେରୁ। ଏଇଟା ହେଉଛି ଟ୍ରାଇପୋଲର ହେଉଛି ତ୍ରିମେରୁ, ମଲ୍ଟିପୋଲର ହେଉଛି ବହୁମେରୁ। ଓକେ, ତ ଏଜୁକେସନ୍ର ୱେ ମିନ୍ସ ଏଜୁକେସନ୍କୁ କେଉଁ ହିସାବରେ କେଉଁ ୱେରେ ଦେଇ ହେବ ତିନିଟା ଅଛି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ହେଉଛି ଟୁ ପୋଲର ୱେ, ଟ୍ରାଇପୋଲର ୱେ, ମଲ୍ଟିପୋଲର ୱେ। ତ ଟୁ ପୋଲର ୱେ ଯେଉଁଟା ସେଇଟା ହେଉଛି ଦ୍ୱିମେରୁ ବିଶିଷ୍ଟ ପ୍ରକ୍ରିୟା, ଟ୍ରାଇପୋଲରକୁ ତ୍ରିମେରୁ କୁହାଯାଏ, ମଲ୍ଟିପୋଲରକୁ ବହୁମେରୁ କୁହାଯାଏ। ତ ଟୁ ପୋଲରରେ କିଏ କିଏ ଆସୁଛି ସେଇଟା ଦେଖିବା ଦରକାର। ଟୁ ପୋଲରରେ ଟିଚର ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଟୁ ପୋଲରରେ ଦୁଇଜଣ ହିଁ ଆସିବେ, ଯିଏ ତୁମକୁ ପାଠ ପଢ଼େଇବେ ଏବଂ ଯିଏ ପାଠ ନେବ, ଟିଚର ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ। ଟ୍ରାଇପୋଲରରେ ତିନି ଜଣ ଆସୁଛନ୍ତି, ଟିଚର, ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଏନ୍ଭାୟରମେଣ୍ଟ।
ट्राइपोलर तीन जन अच्छा टीचर स्टूडेंट एनवायरनमेंट मल्टीपोलर रे मास एजुकेशन मास एजुकेशन मीन्स गणशिक्षा तो फर्स्ट टू फोलरटे बुझा टू फोलर वे रे जो आमे कहिथिले टीचर एंड स्टूडेंट्स मीन्स जोटा स्कूल एजुकेशन कहवा स्कूल गोटे क्लास जिते पिला को पढ़ा हुए टीचर एंड स्टूडेंट ही थाए टीचर जहाँ कहे स्टूडेंट शुणे और स्टूडेंट को जहाँ जब क्वेश्चन थी से टीचर को पचार तो मीन्स यहाँ गोटे डायरेक्ट एजुकेशन जी दुईज भितर ही हम टीचर एंड स्टूडेंट ये थर्ड पर्सन कौन सी मानने एक्ट ना बा कौन से तार रूल ना रोल ना तो टीचर कौन करे से पिला को जो जिनसा दबार अच्छे नॉलेज तो सी से डायरेक्ट स्टूडेंट को दे पार और स्टूडेंट जो से टॉपिक उपर किसी प्रॉब्लम बाहर तो सी डायरेक्ट टीचर को पचारि पार तो एजुकेशन फर्स्ट जो वेटा से टू पलर वे जो टीचर एंड स्टूडेंट जोटा डायरेक्ट कन्फेशन हुए सेकेंड जो आसला ट्राइपोलर हुए जो त्रिमेरु से तीन जन अच्छी गोटे टीचर स्टूडेंट एंड एनवायरनमेंट ये भी सही सेम कथा यहाँ भी स्कूल एजुकेशन को निहब बट से ये गोटे एक्स्ट्रा पॉइंट कौन एनवायरनमेंट ऑब्वियसली गोटे जदि कॉलेज बा कौन सी कोचिंग सेंटर हो जहाँ भी हो गोटे जदि स्कूल जदि गोटे बस स्टैंड पाखे कौन सी गोटे मेन जनगहली मध्य रास्तार जदि हुए से सब बस साउंड गाड़ी साउंड से गोटे पिला के माइंडफुली कैप्चर कर सब पाठ को एंड टीचर भी माइंडफुली से के जिनसा दे पारे पिला को तो सही एनवायरनमेंट को भी माइंड रखा हुए एजुकेशन क्षेत्र में एजुकेशन वे रे टीचर स्टूडेंट थिबा दरकार कारण जी पाठ दब से जो नाठ से गेन करें स्टूडेंट को भी दरकार जे लर्न कर बट एनवायरनमेंट को भी माइंड रखा हुए कारण एनवायरनमेंट जब भल न हुए तो से गोटे टीचर भी माइंड माइंड हिसाब से कैप्चर करें पिला को दबापे एंड पिला भी से जिनसा कैप्चर करें थर्ड आसला मल्टीपोलर हुए जोटा बहुमेरु जो तुमको एग्जाम्पल गोटे दे मास एजुकेशन गणशिक्षा मास एजुकेशन भितर कौन जी न्यूज पेपर रेडियो टीवी जहाँ भी सब गणशिक्षा अच्छे जो कौन सी जी दुईटा पर्सन भितर एजुकेशन टा रही सेठी तुम्हें भी शिखिपार अलग गोटे पिला भी शिखिपार जी भी शिखिपार गोटे कारण न्यूज पेपर धर किसी गोटे भल न्यू गोटे नॉलेज किसी गोटे बाहर खबर न्यूज बाहर तो सहीटा मुँह भी पढ़ुची तुम्हें भी पढ़ु अलग कहीं भी पढ़ुची तो सही एजुकेशन टा गोटे वे रे कह दुईज भितर से अटकी ना मीन दुटा गोटे कांथ भितर से रही मास एजुकेशन रीनिंग जे एजुकेशन समस्ते पाइपर एजुकेशन मीनिंग जोटा समस्ते पाइबे जब एबे इना चलची यूट्यूब मीन्स ऑनलाइन जोटा होची किछि गुटे उपरे गुटे टॉपिक उपरे ताको डिस्कशन करके सेटी वीडियो करा होची तो सेठी जे मु खाली कहबि जे मु सेई टॉपिक टा सेई टॉपिक टा बस वीडियो देखि सेटा ही मु न्यू के तमे नॉलेज गेन करबि नो मो भरिया बहुत पिला तुम भरिया बहुत पिला अछन जो माने बहुत लुक अछन पर्सन अछन जो माने सेई जिंसटा गेन करि परबे आमे तांको मना करि परबा नाही तो सेठी कहीं मानने दुजन भितर जिन वे एजुकेशन वेटा हुए से मस एजुकेशन मीनस समस्ते करेंगे तो बुझीगला टू पलर दुईज टीचर स्टूडेंट जोटा डायरेक्ट कन्फेशन हुए स्कूल एजुकेशन को ही बेटर कहा ट्राइपोलर तीन जन टीचर टीचर स्टूडेंट एनवायरनमेंट टीचर स्टूडेंट तो रही है प्लस एनवायरनमेंट को भी देखा हुए कारण एनवायरनमेंट मस्ट पॉइंट मल्टीपोलर वे हूँ बहुमेरु जो गणशिक्षा जो न्यूज पेपर रेडियो टीवी जहाँ भी ऑनलाइन इंटरनेट नेट माध्यम आम जो पाइपे से मल्टीपोलर वे तो आज के आजिका ये नेक्स्ट कंटिन्यू करवा नेक्स्ट क्लास।